तो हमारी कंपनी प्रोवेदा इंडिया लेकर आई है एक अनोखा प्रोडक्ट जिसका नाम है कफ एंड कोल्ड सिरप, जो 13 प्राकृतिक जड़ी बूटियों से बनाया गया है। इसमें ज़रा सा भी केमिकल नहीं है। जैसे अड़ूसा, छोटी कटेरी, तुलसी पंचांग, मुलहट्ठी, पिपरी बस, काली मिर्च, बहेरा, भारंगी और गुड़ का भी प्रयोग किया गया है, जो कि इस सिर्फ खांसी और सर्दी का तो जल्द ही ठीक कर देता है। अगर फेफड़े में किसी तरह से इन्फेक्शन है उसको निकाल देता है। और अगर लगातार सेवन करने पर ये सिर्फ तो निमोनिया और दमा को भी ठीक कर सकता है। अगर ये सिरप मंगाना चाहते हैं तब मेरे नंबर पर कॉल